हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत स्पेशल वीडियो लेके आए। ये आप देख रहे हैं, ये जो दो चिलर हैं हमारे, चिलर 1 और चिलर 2, इनकी हम रिमूवल कर रहे हैं। इनको हम रिमूव करेंगे और इसकी जो लाइनें हैं वो डिस्कनेक्ट करेंगे, इसके तमाम कनेक्शन डिस्कनेक्ट करेंगे, इसकी गैस लाइन कनेक्शन करेंगे, इसके एग्जॉस्ट डक्टिंग डिस्कनेक्ट करेंगे। तमाम डिटेल आपको इस वीडियो में मिल जाएगी अगर आप माने। और इसका जो वेट है वो तकरीबन 3000 केजी है, काफ़ी वेटफुल है। इसको हम इस प्लांट रूम से बाहर कैसे निकालेंगे और इसको हम किस तरीके से मूव कर सकते हैं इस जगह से। ये आप देख रहे हैं बैक साइड पे गेट है, ये खोलेंगे और ये डक्टिंग है, ये डिस्कनेक्ट करेंगे। कूलिंग टावर की लाइन्स को डिस्कनेक्ट करेंगे, चिल्ड वाटर की लाइनों को डिस्कनेक्ट करेंगे, गैस लाइन को डिस्कनेक्ट करेंगे। तमाम डिटेल इनको हमने रिमूव करना है, इनकी जगह पे हमने नए चिल्लर लगाने हैं। तो इस वीडियो में कंप्लीट वीडियो मिलेगी। उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम ये जो आपको लाइनें नज़र आ रही हैं, कूलिंग टावर और इनके पंप हैं, उनके वाल्स को रिमूव करेंगे। उसके साथ साथ चिल्ड वाटर की लाइन है, फिर हम इनके फाउंडेशंस बनाएंगे। फाउंडेशंस के बाद हम इनके नए पंप और नए चिल्ड वाटर लाइंस और कूलिंग वाटर लाइंस, वो तमाम डिटेल आपको स्टेप बाय स्टेप मिलती रहेगी वीडियोस में। ये आप देख रहे हैं, ये चिल्ड वाटर पंप भी इनके रिमूव करेंगे। 3 पंप हैं, पंप 1, पंप 2, पंप 3। इसी तरह से इनके अगर आप वॉल्स हैं ये भी हम तमाम रिमूव करेंगे। इनकी लाइनों को रिमूव करके हम बड़े चिलर कैपेसिटी लगाएंगे। बड़े चिलर लगाने के बाद इनकी लाइनों भी बड़ी साइज़ की लगेंगी, इनके फाउंडेशन नए बनेंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि HVAC से रिलेटेड जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। तो ये तमाम चीज़ें हम रिमूव करेंगे, लेकिन स्टेप बाय स्टेप। उसके बाद तमाम चीज़ें फाउंडेशन बनाएंगे, चिलर नया इंस्टॉल करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो अब हम इनको रिमूव करना शुरू करते हैं और स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।